तुम्हारे मस्जिदों के अंदर आके चुन चुन के मारेंगे इतना ध्यान में रखो। नेपाली टिंगना सा ने आ जा बेटा मस्जिद में आएगा तू दो टाइम में मगर जाएगा इंशाल्लाह स्ट्रेचर के ऊपर बोल दिया हिंदू गब्बर म्हणून ओळखले जाणारे भाजपचे मंत्री नितेश राणे हे गेल्या काही महिन्यांपासून त्यांच्या वादग्रस्त विधानांमुळे कायम चर्चेच्या केंद्रस्थानी राहिलेत विशेषतः मुस्लिम समाजाबाबत त्यांनी केलेल्या विधानांवर नेहमीच चर्चा रंगली आहे मस्जिदीत घुसून मारण्याचा इशारा देणं असो किंवा इतर वक्तव्य राणे यांच्या बोलण्यावरून वाद सतत निर्माण होत असतात तो बोलती तो मैं तो बोल भी ये तो मराठी में बोल किया गया मेरे को कुछ समझा ही नहीं इसलिए तेरे जो भाषा में समझता है ना वो भाषा में धमकी देके जा रहा हूँ हमारे रामगिरी महाराज के खिलाफ अगर कुछ भी मस्ती तुम लोग ने किसने भी की तो तुम्हारे मस्जिदों के अंदर आके चुन चुन के मारेंगे इतना ध्यान में रखो दरमियान काल एमआईएम नेते असदुद्दीन ओवैसी अहिल्यानगर ये सभा पार पड़ी या सभेत भाषणासाठी उभे राहिलेले वारिस पठाण यांनी मंत्री नितेश राणे यांचा उल्लेख करत त्यांना थेट आव्हानच दिले एक नेपाळी म्हणतो की मुस्लिमांना मस्जिदीत घुसून मारू मात्र तो दोन पायांवर येशील पण जाताना जाशील असा इशारा वारिस पठाण यांनी राणेंना दिला कुछ ये रखा इनका एक ही काम है। जाओ नफरत फैलाओ नफरत हाइएस कैसा फैला सकते हैं मुसलमानों के खिलाफ शराब बकवास करो उसमें एक वो आ गया नेपाली टिंगना सा ना हर दिन बार बार आ एक ही काम ये कर डालेंगे वो कर डालेंगे मस्जिदों में घुस घुस के मारेंगे मुसलमानों को अब तो चैलेंज भी कर दिया था मैंने आ जा बेटा मस्जिद में आएगा तो दो टाइम पे मगर जाएगा इन स्ट्रेचर के ऊपर बोल दिया था डरते किसी के बाप से नहीं संविधान का सम्मान करते हैं मान मर्यादा रखते हैं कानून कायदे का पालन करते हैं इसीलिए मगर तो एक नफरत का माहौल मेडल भी मिल चुका है उनको मिनिस्टर भी बना दिया गया है फिर भी नहीं मानता बस नफरत फैलाओ उसके बाद एक और आ गया काम घूमता कुछ नहीं है बस मस्जिदों के सामने मोबाइल लेके घूमता रहता है ये लाउड स्पीकर में इतना आवाज आ रहा है ये लाउड स्पीकर में इतना आवाज आ रहा है यही नफरत फैलाना और हक बुला हक बयानी बुलंद करे हम पे केस हो जाते आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिल से अरे जो भी मुसलमान है वो जब तक आए लो मोहम्मद मोहम्मद रसूल नहीं बोलता मुसलमान ही नहीं है मुझे भारत का संविधान का आर्टिकल 25 इस बात की इजाजत देता है कि मैं अपना राइट टू प्रैक्टिस रिलीजन करूँ मगर देखा यह गया कि भी हम कुछ भी लिखते, कुछ कुछ इनको नफरत हो जाती है वारिस पठान यांच्या या विधानावरून आता नवीन वाद निर्माण होण्याची शक्यता आहे या वक्तव्यावर नितेश राणे किंवा त्यांच्या समर्थकांची काय का का प्रतिक्रिया येते हे ये पाहणं महत्वाचं ठरणार आहे